दोस्तों, ये लड़की घर की साफ सफाई कर रही होती है, तभी लड़की की नजर चूहे पर पड़ती है तो चूहा पिज्जा खा रहा होता है। तभी लड़की जोर से चिल्लाने लगती है। तभी लड़का जल्दी वहां से भागकर एक प्लास्टिक का टब को लेकर लड़की को बोलकर टब को लड़की की तरफ फेंक देता है और लड़का इशारे से लड़की को सब कुछ समझा देता है। तभी लड़का जल्दी से भाग कर जाता है और चूहे को एक लात मारकर लड़की की तरफ फेंक देता है। जैसे ही चूहा टब के अंदर गिरता है तो तुरंत ही लड़की टब को उल्टा करके रख देती है। तभी लड़का जल्दी से भागकर आता है और एक बम को जला के टब के अंदर डाल देता है और बम तुरंत ही फट जाता है। उसके बाद ये दोनों चूहे को देखने जाते हैं तो चूहे का हाल देखकर जो इन दोनों का हाल होता है ना, वो देखकर तो आपके भी होश उड़ जाएंगे। लेकिन वो देखने से पहले आप दूध और शराब में से क्या पीना पसंद करेंगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। याद रहे, ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूर रहे। जैसे ही टब को उठाकर देखते हैं तो चूहा हड्डियों में बदल जाता है और लड़का